हेलो फ्रेंड्स, तो मैं हूं समीर। आज आपको मैं सिखाने वाला हूं कैसे डाउनलोड करते हैं सबवे सर्फर हैक वर्जन। तो आप एक एक स्टेप अच्छे से देख लीजिए, नहीं तो नहीं हुआ तो फिर आपकी सबवे सर्फर नहीं चल सकती है। देखो, पहले मैंने गूगल ओपन किया, उसमें आपको सिर्फ टाइप करना है हैक वर्जन ऑफ सबवे सब इन APKHOME होम, एपेक होम। ये सर्च करने के बाद आपको पहली वेबसाइट आएगी सबवे सर्फर 1.46.0 एपेक प्लस मोड एपेक होम। इसे क्लिक करने के बाद आपको ये इस पेज पे लिखाएगा। ये पेज खोलने के बाद आपको नीचे लिखा दिखाई देगा मोड, तो आपको पहले वाले मोड पे क्लिक करने का है। क्लिक करने के बाद अपलोड है, ऐसे आपको आएगा डाउनलोड आएगा। ऑनलाइन डाउनलोड कर रखी है, आपको इसे डाउनलोड करना पड़ेगा। तो मैं आपको दिखा देता फ्रेंड्स, आपको मैं बता दूं, ये रियल वीडियो है नहीं। मैंने ओपन कर दिए मेरे। आप देख सकते हैं ये लोड हो रहा है। ये भी न्यू ओपन किया है, इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा है। और ये ओपन हो चुका है। आप देख सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं चालू हो गया है। बस मेरे को ये प्रैक्टिस टाइप खेलना पड़ता है, वो पहले हो जाए कंप्लीट, फिर आप देख सकते हैं। जाने से स्टार्ट होगा। जी हाँ फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं फर्स्ट नंबर पे हूँ, और आप चाहें तो लॉगिन विद फेसबुक भी कर सकते हैं, जैसे मैं भी कर रहा हूँ। सॉरी फ्रेंड्स, तो मैं अपने आपके सामने नहीं डाल सकता हूँ, सॉरी प्लीज़। आप पर डाल सकते हैं, ये फेक नहीं है। थैंक यू फ्रेंड्स, प्लीज़ subscribe my channel. I am new in YouTube. Thanks.